हाय दोस्तों, देखो कितना पानी बरसा हुआ है पंजाब में। मेरे कमर तक पानी है। इधर इधर पूरा बेसमेंट फुल हो चुका है। इधर पूरा देखो दिख रहा है। वो गाड़ी देखो बूढ़ चुकी है, आधी आधे से ज़्यादा बूढ़ गई है। यहाँ पौड़ी पूरी बूढ़ चुकी है। काफ़ी ज़ोर से बारिश हो रही है।